नमस्कार सर। सर ने हमारे यहाँ से प्लॉट लिया है। सर आर्मी से हैं, एक्स से हैं, और सर ने इतने टाइम से लिया है, तो उनसे आप एक बार पूछ सकते हैं जैसे कि किस तरीके से क्या फीडबैक रहा है सर का इतने टाइम तक। सर बताएं, आपको एक साल अगर आपको हुआ है इस जगह पे, तो आपको कैसा फीडबैक रहा है इस जगह? मुझे यहाँ पे 1 साल हो गई। मार्च में मैंने काम शुरू किया था, आज मार्च हो गई है। जब से मैंने ये प्लाट लिया है, इस प्लाट की कीमत दूनी हो चुकी है। उसके बाद मुझे ओम साई बिल्डर की तरफ से बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है। जो भी काम के लिए बोलते हैं वो उस काम पे खरे उतरते हैं। व्यवहार बहुत अच्छा है, नेक व्यवहार है उनका। और जब भी हमें जरूरत आवश्यकता पड़ती है उनकी, 24 घंटे हमारे लिए तैयार रहते हैं।